अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। हाय दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, हम ये कहते हैं बार बार अपनी वीडियो में, कोई इंसान ऐसा नहीं जिसके पास कुछ ना कुछ हो। अब तो ये हाल हो गया कि हर आदमी हर मर्ज़ की दवा जानते हैं। हाँ, यह बात ज़रूर है, परंतु ऐसा नहीं कि भाई ये दवाई फ़ेल है, नहीं। बाज़ दफ़ा किसी का फार्मूला इतना बढ़िया हो जाता है कि बड़े बड़े डॉक्टर वेद का भी फार्मूला फेल हो जाता है उनके आगे। दोस्तों, आप अगर डॉक्टर है, वेद है, हकीम है, हमारी वीडियो सुन रहे हैं, मेरी तो आपसे एक गुजारिश है, इल्तिजा है, तमन्ना है कि आपके पास भी अगर कोई फार्मूला हो वो भी आप वीडियो में लिख कर डाल ले या वीडियो बना कर डाल ले, या तो आप फेसबुक द्वारा, व्हाट्सएप द्वारा, या तो लिख कर डाल दे आप, या आप भी यूट्यूब पर बोलकर यानी कि वीडियो बनाकर डाल दे, ताकि आपकी दवाई से और को भी फायदा होता रहे। एक दिन सबको जाना है, खाली हाथ आए खाली हाथ जाएंगे, कुछ साथ नहीं जाएगा। हाँ, अगर हमने अच्छा कर्म किया होगा वो हमारे साथ जाएगा, वो ही आगे काम आएगा। हमने धन दौलत कितनी भी कमा ली हो वो काम नहीं आएगी, उस धन दौलत से तो पकड़ ही आएगी। अगर हमने अच्छी तरीके से, हलाल तरीके से धन दौलत कमाई तो हिसाब अच्छा रहेगा। और अगर हमने हाँ, अपनी धन दौलत इकट्ठी जो की है वो गलत तरीके से कमा रखी है, तो इसका हिसाब हमें जो है गलत ही मिलेगा। तो मैं तो ये कहूँ, अपनी दौलत को, अपने धन दौलत को अच्छा तरीके से करके कमाओ। जिस धन दौलत तो जितना नसीब में है उतना ही मिलेगा। अब वो हमारे हाथ में है कि उसे हलाल करके ले ले या हराम करके। तो अपनी धन दौलत आप जो है सब हलाल करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह मुझे भी और आपको भी इसकी तौफीक दे। चलिए, हम आपको एक खांसी का फार्मूला हमने पहले बताया था, एक फार्मूला और बता रहे। इसको हमने, इसका नाम वैसे बना बना भी आ जाए, आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगा, ताली सादी चूरन। ताली सादी चूरन आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगा बना बना, लेकिन हम इसको घर भी बनाते हैं। हमने इसको आजमाया है, बहुत अच्छा फार्मूला है। ये जो है आपकी खांसी हो, बलगम हो, अगर बलगम भी जम रहा है आपका, उसको भी बाहर निकाल देगा। कितना भी पुराना खांसी का वो आपकी बीमारी या बलगम जम रहा हो, उस सब को निकाल देगा। आजकल जो है मौसम चल रहा है खांसी का, सूखी खांसी का, दसके का। चलिए खैर, आप कहेंगे कि लंबी बात कर हो गई, आप फार्मूला लिख लीजिएगा। फार्मूला हम बता भी रहे और वीडियो में लिखा हुआ भी देख लीजिएगा, क्योंकि जब इंसान बोलता है हो सके उसकी कोई बात दूसरे की समझ में ना आई, लिखी हुई सबकी समझ में आ जाती है। इसमें जो है सबसे पहले क्या लिखते हैं हम बताते हैं। चलो आप लिखो, 30 ग्राम तालिस पत्र, 20 ग्राम काली मिर्च, और 30 ग्राम सौंठ जो अदरक का सुखाकर बनता है, 30 ग्राम छोटी पीपल, और 10 ग्राम लेनी है आपको बंस लोचन। बंस लोचन आपको 10 ग्राम लेनी है, और छोटी इलायची के बीज 5 ग्राम, और दालचीनी भी आपको 5 ग्राम, और मिश्री लेनी दोस्तों 150 ग्राम। सभी दवाई को कूट कर बारीक कर ले, और इसको जो है इस्तेमाल करे। बाद में मिश्री कूटे, बाकी पहले सभी दवा कूट ले और मिश्री भी इसमें मिलाकर कूट ले। इसका चूर्ण जो है आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। सूखी खांसी हो उसमें भी है, बलगम हो उसमें भी काम करेगा, और दोस्तों साथ साथ में पाचन क्रिया में भी आपकी सही काम करेगा। इंशाल्लाह बहुत अच्छा है, आपका कफ बाहर निकाल देगा। और दोस्तों, अगर आपको मतलब बहुत पुराना है तो इसमें एक काम और करना मेरे कहे से, आप मकोए घनवटी, मकोए घनवटी ले लेना। उसकी भी जो है गोली जो है आप सुबह शाम ले लो, 2-2 गोली गर्म पानी से। इंशाल्लाह सारा बलगम आपका बाहर निकल जाएगा। आप इसे बनाइएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे, इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और हमारी वीडियो अपने दोस्तों को भेजें, ताकि
हमारी जितनी भी वीडियो आने वाली है आपको समय से मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आप सबको खुश रखे। आमीन।